आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल इलेक्ट्रॉनिक बीस्ट में। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक ब्लूटूथ प्रॉब्लम है, पोर्टेबल स्पीकर है जो रिपेयर होने आया है हमारे पास। जैसा कि मैं इसमें प्रॉब्लम है कि ब्लूटूथ स्पीकर चार्ज नहीं हो रहा और इसमें लगा चार्जिंग पिन भी कहीं गिर गया है और हम इसमें एक नया पिन डालेंगे और हम आप सभी को इसकी जानकारी भी पूरी तरह से देंगे कि नए पिन को कैसे लगाना है। प्लीज़ वीडियो में बने रहें और वीडियो स्किप करके ना देखें। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हम सबसे पहले इसके सारे नट खोल लेते हैं। तो जैसा कि हम इसमें पूरी तरह से इसे खोल लिया है और हम इसकी बैटरी और स्पीकर का कनेक्टर को भी निकाल लेते हैं और अब हम इसमें लगे नट को खोल लेते हैं ताकि हम पूरे सर्किट को देख सकें। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका कोई भी ट्रैक नहीं टूटा है। तो अब हम इसमें एक यूनिवर्सल चार्जिंग जैक लगा देंगे। तो बात आती है कनेक्शन करने की और इसमें कनेक्शन कैसे करना है। इसमें कुल मिलाकर 5 पिन होते हैं पर हमें 2 पिन की ही ज़रूरत है। हम कैसे जानेंगे कि वो 2 पिन कौन से हैं? पांचों पिन में से जो पहला वाला पिन है वो पॉजिटिव है और ग्राउंड तो हम कहीं से भी ले सकते हैं। जैसे कि आप एसडी कार्ड या यूएसबी के ऊपर लगे ग्राउंड से भी आप इसे ग्राउंड दे सकते हैं। ग्राउंड और नेगेटिव एक ही होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है और आप चाहते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ताकि आपको ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और जानकारी वाले वीडियो मिलते रहें, तो कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। कमेंट करना ना भूलें।